आज मैं बनाऊँगी कीमा आलू, जिसके लिए मैंने कीमा वॉश करके रख लिया। आलू मैं अभी काटूँगी और ये प्याज मैंने ले लिया है, ये टमाटर और ये सारी मिर्च मसाले जो मैं इसमें डालूँगी। ज़्यादा स्पाइसी मैं नहीं बनाती हूँ, बस नॉर्मल। और यहाँ मैंने ऑयल चढ़ा दिया, मैं इसमें प्याज डाल दूँगी और इनका प्याज अच्छे से फ्राई करेंगे। थोड़ा सा गोल्डन होने तक हम इसे फ्राई करते हैं। प्याज हो गया और इसको कीमा मैं इसमें डाल देंगे। अगर अदरक लहसुन डाल दिए और मिर्चा अदरक लहसुन 1 चम्मच 1.5 चम्मच अदरक लहसुन डाल देंगे और साथ ही इसमें टमाटर भी डाल देंगे और आलू को थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि कीमे का पानी थोड़ा सा फिक्स हो जाए। साथ ही हमें इसमें अपने सारे मसाले डाल दें। इसमें मिर्ची मैंने 1 चम्मच करीब ले लिया और इस तरह धनिया डाल देंगे, आधा चम्मच मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा और आधा चम्मच साथ ही हल्दी डाल देंगे। हम सब कुछ को डाल के मिक्स करके अच्छे से भून लेते ताकि इसका पानी थोड़ा सा खाने का खुश्क हो जाए। थोड़ा सा इसे भून लिया है और ये थोड़ा सा कीमा पानी छोड़ दिया और खुश्क भी हो गया। अब हम इसमें पानी डाल देंगे इतना जब तक ये गल जाए। इसमें इतना पानी ऐड करना जिसमें ये गल जाए, वैसे मैं इसमें पानी ऐड करना है और हम इसे ढक देते हैं। मैं इसमें पानी ऐड कर दिया और इसको अच्छे से मिक्स भी कर दिया। अब हम तकरीबन इसे आधे घंटे के लिए गलने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ये मशीन का कीमा नहीं है, हाथ का कीमा है, मोटा कीमा है, तो इस वजह से इसे आधे घंटे तक गलने के लिए छोड़ देंगे हल्के आँच पर, मीडियम फ्लेम पर। कीमा ये देखिए मैंने कीमा अच्छे से गल गया, मैंने पहले भी फ्राई कर लिया और बिल्कुल जल भी गया, पानी भी खुश्क हो गया, ऑयल भी छूट गया इसमें। और हम इसमें आलू काट के रखे हैं, 3 से 4 अदद मैंने आलू रखे हैं, मैंने तो बड़े साइज़ के रखे हैं आलू। ये डालूँगी थोड़ा सा फ्लेम में पीस करूँगा और मैंने गर्म मसाला पीस के रखा है, गर्म मसाला और इसे भून लेंगे अच्छे से। जैसे हमने कीमा अच्छे से भून और हम इसमें पानी डालेंगे, उसका साथ टाइम में थोड़ा सा नमक डालूँगी। नमक मैं कम डालूँगी क्योंकि मैंने कीमा जब जलाने के लिए छोड़ा था तब से नमक डाल दिया और मैं दिखाऊँगी भून और भी थोड़ा सा और नमक डालूँगी ताकि क्योंकि मैं इसमें शुगर लगाऊँगी। तो आज मैं भुना हुआ शुगर वाला कीमा बना रही हूँ, मैं इसमें थोड़ा शुगर लगा दूँ, थोड़ा नहीं अच्छा खासा क्योंकि मैं चावलों के साथ बना रही हूँ, इस वजह से मैं थोड़ा ज़्यादा शुगर लगाऊँगी और ज़्यादा भुना हुआ नहीं बनाऊँगी। और हम इसे आलू को गलने तक के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर रख देंगे ताकि हमारा आलू अच्छे से गल जाए। हम रखते हैं और जब हमारा आलू गल जाएगा तो हम इसमें हल्दी और मिर्च डाल देंगे। आलू देख लेते हैं, आलू को मैंने ग्रेवी लगा दिया, आलू भी गले नहीं है, मैं इसे खोल दूँगा और फिर मैं हरी मिर्ची फिर मैं खोल भी देंगे। अब हम इसको दम पे रख देंगे 15 से 20 मिनट आलू गलने तक के लिए। मैं बॉयल आ गया पानी में, हम इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे। ये हरी मिर्ची मैंने वॉश करके रखा है, ये हरी मिर्ची हम साथ ही डाल देंगे और बड़ी मिर्ची साथ ही डालेंगे। आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो नहीं डालें, मुझे अच्छा लगता है तो मैं बड़ी मिर्ची भी डालती हूँ। अब हम इसे ढक कर हल्का आँच पर छोड़ देंगे 15 मिनट तक आलू भूनने। सालन की तरफ ये देखिए हमारा सालन अच्छे से हो गया और ग्रेवी में ज़्यादा नहीं लगाया। ये हमारा कीमा आलू का सालन हो गया, हम इसमें धनिया डाल देंगे। घर के मसाले से तैयार किया है कीमा आलू का ये वाला सालन। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। अगर मेरे रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें।